शुभम तेरी कितनी हाइट है? 6'1". तो ये जो तेरे यहाँ पे नीज अड़ रहे हैं यहाँ पे, तो बलिनो में वैसे अभी तू सही मतलब कंफर्टेबली ड्राइव कर पा रहा है? नहीं कोई खास नहीं, कंफर्टेबल नहीं है। अच्छा, वो नींद आ रही है, मेरे पैर भी चुभ रहे हैं यहाँ पे। अच्छा नहीं लग रहा मेरे को, परेशानी तो है ही थोड़ी सी। और ये वैसे इसकी शुभम की गाड़ी नहीं है। गाड़ी रीसेल वैल्यू 1 नंबर की है, सभी लें और सभी ठोकें। और सेफ्टी भाई, सेफ्टी का क्या है इंडिया में? तो तू अपनी ही गाड़ी में पीछे क्यों बैठा है? ये आगे तूने ये शुभम को बैठा दिया। आगे सीट बेल्ट लगानी पड़ती है ना। अच्छा, सीट बेल्ट नहीं लगाएगा मतलब तू? थोड़ा सा सीट बेल्ट लगानी चाहिए जरूरी। वैसे तूने कनाडा जाना है? कनाडा क्या, ये कनाडा वहाँ तो सीट ये कनाडा है। चल रहे डिपोर्ट कनाडा।